श्री महाकमला स्तोत्र हिंदी अनुवाद सहित। श्री गणेशाय नमः। सर्वप्रथम निम्न मंत्र से भगवती लक्ष्मी का ध्यान करें। कमला देवी स्वर्ण के समान कांतिमान हैं। इनका हिमगिरी के समान विशाल आकार वाले 4 हाथी सूंड उठाकर सुधा से पूर्ण सुवर्ण घड़ों से अभिषेक करते हैं। इनके 4 हाथों में वर और अभय मुद्रा तथा 2 कमल स्थित है। इनके भाल पर रत्न मुकुट है और यह कमल पर विराजमान है। श्री महादेव जी बोले, हे पार्वती, अब अति उत्तम लक्ष्मी स्तोत्र कहता हूँ। इसको पढ़ने या सुनने से मनुष्यों को मुक्ति प्राप्त होती है। हे पर्वतनंदिनी, यह स्तोत्र गुह्य से गुह्यतर सर्वदेवों से नमस्कृत और सर्वमंत्रमयी है। श्रवण करो। हे देवी लक्ष्मी, तुम अनंत रूपिणी और गुणों का सागर हो। तुम ही प्रसन्न होकर अणिमादि सिद्धि प्रसाद देती हो। तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम ही प्रसन्न होकर अपने भक्तों का विपद से उद्धार करती हो। तुम ही कल्याणी हो। तुम ही आद्याशक्ति हो। तुम ही सबकी आदि हो एवं तुम ही आनंददायिनी हो। तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे देवी जगन्माता लक्ष्मी, तुम ही अभीष्ट प्रदान करती हो। तुम्हारा मुख पूर्ण चंद्रमा के समान प्रकाशमान है। तुम ही इष्ट मंत्र स्वरूपिणी और इच्छामयी हो। तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे देवी लक्ष्मी, तुम ही उमापति की उमा हो। तुम ही पृथ्वी की ईश्वरी हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे देवी, तुम ही ऐरावती देवराज इंद्र की वंदनीय हो। तुम ही प्रसन्न होने पर संपूर्ण ऐश्वर्य प्रदान कर सकती हो। तुम ही उदार गुणों से विभूषित हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे देवी, तुम सदा श्री कृष्ण के वक्ष स्थल में विराजमान रहती हो। तुम्हारे बिना और कोई भी कलिकल्मष को ध्वंस करने में समर्थ नहीं है। तुमने ही श्री कृष्ण का चित्त हरण किया है। आठ केवल सर्वकारिणी तुम ही हो। तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम खंजन के नेत्र के समान सुनयना हो। तुम्हारी नासिका गरुण की नासिका के समान मनोहर है। तुम आश्रितों के क्लेश का विनाश करती हो। तुम्हारी गति खंजरीट के समान है। मैं तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे जननी, तुम ही बैकुंठपति गोविंद की प्रियतमा हो। तुम्हारे अनुग्रह से ही गंधर्व कुल पवित्र हुआ है। तुम ही सर्वदा गोलोक धाम में विहार करती हो। मैं तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे मातः, एकमात्र तुम ही ज्ञान प्रदान करने वाली हो। तुम ही एकमात्र गुण की खान हो। तुम ही गुणों की अध्यक्ष हो। तुम ही गुणों की आधार हो। तुम ही गंधपुष्प द्वारा निरंतर शोभित रहती हो। मैं तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे कमले, तुम ही घनश्याम की प्रियतमा हो। एकमात्र तुम ही घोरतम संसार सागर से रक्षा कर सकती हो। तुम्हारे अतिरिक्त और कोई भी भयंकर पापों से उद्धार करने में समर्थ नहीं है। आठ मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम ही चतुर्वेदमयी हो। एकमात्र तुम ही योगियों का ध्यान हो। तुम्हारे प्रसाद से ही चित्त में चैतन्यता का संचार होता है। जगतपति चतुरानन भी तुम्हारी पूजा करते हैं। अतएव हे जननी, मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम ही चैतन्य रूपिणी हो। तुम्हारे देह की कांति करोड़ों चंद्रमाओं के समान रमणीय है। तुम्हारे चरणों की दीप्ति चंद्र सूर्य की कांति से भी अधिक देदीप्यमान है। मैं तुमको नमस्कार करता हूँ। हे देवी लक्ष्मी, तुम सदा एक स्थान में वास नहीं करती हो, इसलिए तुम्हारा चपला नाम हुआ है। अंतकाल में एकमात्र तुम ही गति देती हो। तुम ही चराचर जीवों की अधीश्वरी हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे जननी,
तुम ही शोभायमान छत्र और चामर से परम शोभा पाती हो। छल और चतुरता के प्रभाव का नाश करने वाली हो। तुम ही पाप समूह को नष्ट करती हो। आठ मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे जननी, तुम ही जगत की जननी हो। तुम ही जगत का एकमात्र आधार हो। तुम जयदात्री हो। तुम ही जानकी रूप से पृथ्वी पर अवतीर्ण हुई हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे जननी, तुम जानकी रघुवर की सहधर्मिणी हो। तुम ही जनक को आनंद देने वाली हो। तुम ही सर्व जीवों आत्मस्वरूपा हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम्हारे कंठ का स्वर झिंझीरव के समान मधुर है। तुम्हारे अनुग्रह से झंझा वर्षायुक्त वायु के हाथ से सहज में ही रक्षा लाभ होता है। तुम गोवर्धनादि पर्वतों में झरझर वाद्य में अत्यंत हो। आठ मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे जननी, एकमात्र तुम ही धन प्रदान करती हो। तुम ही ठकार रूपिणी हो। डमरू और डंफ वाद्य से तुमको अत्यंत प्रसन्नता होती है। ढक्कादि वाद्य तुम्हें प्रीतिकर है। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी लक्ष्मी, तुम्हारा वर्ण तपे हुए कंचन के समान उज्ज्वल है। तुम त्रैलोक्यवासी जीवों की रक्षा करती हो। तुम ही त्रिलोक को उत्पन्न करने वाली हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे जननी, तुम त्रिभुवन में परम रूपवती हो। तुम ही तीनों तापों का नाश करती हो। तुम ही सत्व, रज और तमोगुण धारिणी हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम ही तीनों लोकों का मंगल विधान करती हो। तुम्हारे चरण कमलों में संपूर्ण तीर्थ विराजमान रहते हैं। तुम भूत, भविष्य और वर्तमान तीनों कालों को जानती हो। तुम ही जीवों की रक्षा किया करती हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे जननी, तुम आपदा, दुर्गति और दरिद्रों की दरिद्रता, आपदा को दूर करती हो। तुम ही द्वारकापुरी में विराजमान रहती हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, देवता भी बहुत तपस्यादि बहुत से कष्ट से तुमको प्राप्त करते हैं। तुम प्रसन्न होने पर संपूर्ण शोकों को नष्ट कर देती हो। तुम दिव्य आभूषणों से शोभायमान हो रही हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे जननी, तुम दामोदर की प्रिया हो। तुम्हारे प्रसाद से ही दिव्य योग प्राप्त किया जा सकता है। तुम ही दयामयी हो। तुम ही दया की अधिष्ठात्री देवी हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे माता, तुम ध्यान से भी अतीत हो। तुम ही पृथ्वी की अध्यक्षा हो। तुम ही भक्तों को धन धान्यादि प्रदान करती हो। तुम ही धर्म और धैर्य की शक्ति देती हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम नवीन गोरोचन के समान गौरवर्णा हो। तुम ही नंदनंदन की प्रियतमा हो। तुम ही नवयौवना के कारण कांति प्रदा हो। मैं तुमको सिर झुकाकर प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम अनेक प्रकार के रत्नादि आभूषणों से विभूषित होकर परम शोभा को पाती हो। तुम ही प्रसन्न होने पर नाना रत्नादि प्रदान करती हो। तुम ही विशाल नितंब वाली हो। तुम्हारे नेत्र कमल के समान सुंदर है। मैं सिर झुकाकर तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम विकार रहित और नित्य रूपिणी हो। त्रिभुवन में विहार करने से तुमको प्रेमानंद की प्राप्ति होती है। तुम ही निराश्रय को पार लगा देती हो। तुमको नमस्कार है। हे देवी कमले, तुम पूर्णानंदमयी हो। तुम ही पूर्ण ब्रह्म स्वरूपिणी हो। तुम ही परम शक्ति हो। तुम ही परम भक्ति स्वरूपा हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे देवी, तुम्हारी देह पूर्ण चंद्रमा के समान शोभायमान है। तुम ही परमानंद और परमार्थ का दान देती हो।
मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। तुम्हारे नेत्र कमल के समान सुंदर है। तुम ही पुंडरीकाक्ष की गहनी हो। तुम ही पद्मराग मणि धारण करके परम शोभा को प्राप्त होती हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे माता, तुम पद्मासन पर विराजमान रहती हो, इसी कारण तुम्हारा पद्मा नाम प्रसिद्ध हुआ है। तुम्हारे गले में मनोहर पद्ममाला सुंदरता से पड़ी रहती है। तुम ही कार रूपिणी हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे माता, तुम्हारा मुख चंद्रमा की किरणों के समान मनोहर है। तुम्हारे सिर की वेणी ने फणी के समान लंबायमान होकर परम शोभा धारण कर रखी है। तुम ही क्षीराद सागर में शेष शय्या पर शयन करने वाले हरि की गृहिणी हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम ही संसार की सृष्टि करने वाली हो। तुम ही विश्व का पालन करने वाली हो। तुम ही केवल संपूर्ण विश्व की ईश्वरी हो। तुम ही विश्ववासी जीवों की पूजनीया हो। तुम ही विश्व में सर्वत्र रहती हो, किंतु तो भी तुम जगत में लिप्त नहीं हो। तुम ही विश्व के बाहर स्थित हो। तुम ही विश्व के भीतर स्थित हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। तुम ही विष्णु की प्रिया हो। तुम ही विष्णु की एकमात्र शक्ति हो। तुम ही बीज मंत्र स्वरूपिणी हो। तुम ही वर का दान देने वाली हो। तुम ही वाक् सिद्धियुक्त हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे महादेवी, ले लक्ष्मी देवी, तुम विद्युत के समान गौरवर्णा हो। तुम्हें वेणु का वाद्य अति प्रिय है। तुम वंशी की धुन से विनादिनी हो जाती हो। तुमको सिर झुकाकर नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम भुक्ति और मुक्ति को प्रदान करती हो। तुम भक्तों के प्रति अनुग्रह रखती हो। तुम ही आश्रितों को भवसागर से पार करती हो। तुमको सिर झुकाकर नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम भक्तों के प्रति आंतरिक स्नेह रखती हो। तुम ही भागीरथी गंगा स्वरूपिणी हो। तुम भक्तों का कल्याण करती हो। तुम ही दुष्टों का नाश करती हो। तुम शरणागतों को अभय करती हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम कामना पूर्ण करती हो। तुम मोह का विनाश करती हो। तुम ही मोक्ष देती हो। तुम सम्मान देती हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम ही महाधन्या हो। तुम महामाननीय हो। तुमने ही माधव को मोहित किया हुआ है, जो बहुत बोलने वाले अर्थात चुगलखोर हैं। तुम उनका नाश करती हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम पूर्ण यौवन को धारण करके सुंदर लग रही हो। तुम ही योग माया हो। तुम ही योग की ईश्वरी हो। तुम्हारे वक्ष पर 2 नारियल के समान ऊंचे 2 स्तन शोभा पा रहे हैं। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम्हारे दोनों बाहुओं में 2 बाजूबंद विद्यमान हैं। तुम ही युवतियों की शिरोमणि हो। तुम ही यशोदानंदन की पत्नी हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम रूप एवं यौवन से संपन्न हो। तुम ही रत्न अलंकार से विभूषित हो। तुम्हारी कांति करोड़ चंद्रमा से भी उज्ज्वल है। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम्हारा ही नाम रमा और रामा है। तुम ही राम की पत्नी हो। तुम ही राज राजेश्वरी हो। तुम ही राज्य प्रदान करती हो। तुम ही राज्य का नाश करती हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे जननी, तुम ही लीला और लावण्य से संपन्न हो। तुम ही लोगों पर अनुग्रह करती हो। स्त्रीजन तुम्हारे द्वारा परम प्रीति को प्राप्त करती हैं। मैं तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम ही विद्या हो। तुम ही विद्याधारी हो। तुम ही वसुधा हो। तुम ही वंदनीय हो।
तुम ही विंध्यवासिनी रूप से विंध्याचल में निवास करती हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम शुभ कंचन के समान गौर वर्णा हो। तुमने अपने हाथ में शंख और कंकण धारण किए हैं। तुम शुभदायक हो। तुम अत्यंत शीलवती हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम ही षड्चक्र भेदिनी हो। तुम ही 6 प्रकार का ऐश्वर्य प्रदान करती हो। तुम ही 16 वर्ष की अवस्था वाली नवयुवती हो। तुमको नमस्कार करता हूँ। हे देवी, तुम सर्वदा आनंदमयी हो। तुम ही सर्व संपत्ति देती हो। तुम ही संसार से पार करती हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम्हारे केश मनोहर हैं। तुम सुख देती हो। तुम सुंदरी और मनोमोहिनी हो। तुम ही देवताओं की ईश्वरी हो। तुम सिद्धि प्रदायिनी हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम संपूर्ण संकट दूर करती हो। तुम सत्य नारायण हो। तुम सत्वगुणशालिनी हो। तुम ही सीतापति रामचंद्र की प्रिय पत्नी हो। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे देवी, तुम पिघले कांच के समान गौरवर्णा हो। तुम सर्वदा प्रसन्न रहती हो। तुमने हरि का चित्त मोहित किया हुआ है। हरि के चरणों में ही तुम्हारा अत्यंत अनुराग है। मैं सिर झुकाकर तुमको प्रणाम करता हूँ। हे लक्ष्मी देवी, तुम कल्याण करने वाली हो। तुम क्षमादात्री हो। क्षम वस्त्र को धारण करती हो। तुम्हारी कमर ने पतली होने से परम शोभा दिखा रही है। तुम्हारे अंग में संपूर्ण तीर्थ और क्षेत्र विद्यमान रहते हैं। तुमको नमस्कार करता हूँ। श्री महादेव जी बोले, हे पार्वती, तुम्हारे प्रश्नानुसार अकारादि से क्षकारांत वर्ण वाला लक्ष्मी स्तोत्र वर्णन किया है। इस कल्याणकारक स्तोत्र का प्रतिदिन 3 संध्याओं में प्रयास करके पाठ करना चाहिए। इसे पूजना चाहिए क्योंकि यह कमला देवी करुणा से परिपूर्ण है। यह अभिलाषाएं पूर्ण किया करती हैं। यही साक्षात भक्ति एवं मुक्ति देने वाली हैं। जो पुरुष इस लक्ष्मी स्तोत्र को पढ़ते हैं या सुनते हैं या दूसरे मनुष्य को सुनाते हैं, हे पार्वती, उनके संपूर्ण मनोरथ सिद्ध हो जाते हैं। इसमें संदेह नहीं करना। हे गौरी, जो साधक भक्ति सहित इस पवित्र स्तोत्र का पाठ करते हैं, उनके दर्शन मात्र से ही वादी मुक्ता को प्राप्त होता है। इसमें संदेह नहीं। हे गिरिनंदिनी, जो इस स्तोत्र को सुनते हैं, जो दूसरों को सुनाते हैं, जो स्वयं पढ़ा करते हैं, जो दूसरों को पढ़ाते हैं, उनके दर्शन मात्र से ही राजा लोग वशीभूत होते हैं। जो पुरुष इस लक्ष्मी स्तोत्र का कीर्तन करते हैं, उनके दर्शन मात्र से ही दुष्टगण दशों दिशा में भाग जाते हैं। भूत, प्रेत, ग्रह, यक्ष, राक्षस, सर्प इत्यादि भी उससे डरकर अन्यत्र चले जाते हैं। इसमें संदेह नहीं करना। जो व्यक्ति इस स्तोत्र का पाठ करते हैं, देवता, दानव, गंधर्व, किन्नर उसको देखते ही आनंद और भक्ति सहित प्रणाम करते हैं। ब्रह्मा हत्या, सुरापान, चोरी, गुरु स्त्रीगमन, महापातक, उपपातक जैसे पापों से इस स्तव के कीर्तन करने मात्र के प्रभाव से ही छुटकारा मिल जाता है। इस लक्ष्मी स्तोत्र के कीर्तन करने से आपने आप ही मुख से गद्य पद्यमयी वाणी प्रादुर्भूत हुआ करती है। इसका कीर्तन करने वाला 8 प्रकार की सिद्धि को प्राप्त किया करता है। हे पर्वतनंदिनी, तुमसे सत्य ही कहता हूँ, इस स्तोत्र के पढ़ने या स्मरण करने मात्र से ही बंध्या पुत्र प्राप्त करती है और गर्भवती स्त्री को उत्तम पुत्र प्राप्त होता है। जो पुरुष लक्ष्मी की कामना करते हैं, वे भोजपत्र के ऊपर गोरोचन और कुमकुम द्वारा इस स्तव को लिखकर गंध पुष्पादि से भक्ति के साथ पूजा अर्चना करके दाहिने बाहों में धारण करे।
स्त्रियां भी बाईं भुजा में धारण करने से सर्व सुखों से सुखी हो सकती हैं। इस स्तवराज के प्रसाद से विष में निर्विषता, अग्नि में शीतलता और शत्रुओं में मित्रता प्राप्त होती है। हे सुरेश्वरी, इसका महात्म्य और अधिक क्या वर्णन करूं? अंत समय नित्य दिवस वैकुंठ में वास होता है, इसमें संदेह नहीं करना। इति श्री महाकमला स्तोत्र संपूर्ण।